हेलो पेरेंट्स, अगर आप फर्स्ट टाइम पेरेंट्स बने हैं तो आपने एडवाइस ज़रूर सुनी होगी कि बच्चे को फीड कराने के बाद बर्प ज़रूर दिलवाएं। वाई बर्पिंग इज सो इम्पॉर्टेंट फॉर योर बेबी? बेबी को बर्प कैसे करवाएं, कब करवाएं, इस वीडियो में हम बात करेंगे ऑल अबाउट बर्पिंग। जब आपका बेबी ब्रेस्ट फीड करता है या बॉटल फीड लेता है तो साथ में वो एयर को भी स्वेलो करता है। ये स्वेलोड एयर आपके बेबी के पेट में ट्रैप हो जाती है और आपके बच्चे को परेशान करती है। जब आप बच्चे को बर्प करवाते हैं तो ये ट्रैप्ड एयर बर्पिंग के थ्रू कुछ हद तक बाहर निकल जाती है और आपका बच्चा रिलैक्स हो जाता है। लेकिन अगर फीड कराने के बाद बच्चे को बिना बर्प करवाए आप लेटा देते हैं तो उसके स्पिट अप करने के या वोमिट करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, पर आफ्टर एवरी फीड यू शुड मेक श्योर दैट आपके बच्चे ने बर्प लिया है। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि बच्चे को गैस हो रही है, आपका बच्चा रो रहा है, क्रैंकी बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो आप बर्प करवाइए, जिससे जो भी ट्रैप्ड एयर है वो बाहर निकल जाएगी और आपका बेबी शांत हो जाएगा। आप बच्चे को बर्पिंग 3 टेक्निक से करवा सकते हैं। नंबर 1, ओवर द लैप। बर्प करवाते टाइम आप बच्चे को गर्दन से आराम से पकड़ें और उसे धीरे से अपने कंधे पर रख लीजिए और धीरे धीरे उसकी बैक पर हाथ फेरिए या बहुत माइल्ड पैटिंग करें। ऐसा आप 15 से 20 मिनट के लिए करें। अगर आपका बच्चा उस टाइम बर्प नहीं करता है तो वापस कुछ टाइम बाद ट्राई करें। हाँ, इसमें एक चीज़ है, आपका बेबी अगर इमीडिएटली फीड के बाद बर्प नहीं ले रहा है तो उसका एक रीज़न ये भी हो सकता है कि उसका पेट ही नहीं भरा है। तो ऐसे में आप उसे फिर से फीड करवाइए और फिर दोबारा बर्प करने की कोशिश कीजिए। नंबर 2, सिटिंग ऑन द लैप। बच्चे को आराम से अपनी लैप पर बैठा लीजिए और उसकी बैक पर माइल्ड पैटिंग करें या हाथ फेरें। अगेन, ये काम आप 15 से 20 मिनट के लिए कीजिए। नंबर 3, लाइंग अक्रॉस द लैप। आप बच्चे को अपनी लैप के अक्रॉस इस तरह से लेटा दीजिए और धीरे धीरे उसकी बैक पर पैटिंग कीजिए, हाथ फेरिए 15 से 20 मिनट के लिए। आप इनमें से कोई भी टेक्निक को पिकअप कर सकते हैं, विच एवर सूट्स यू। मैंने पर्सनली टेक्निक 1 यूज़ किया था जो मुझे सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल लगी थी। आप चाहें तो इनमें से कोई भी टेक्निक का यूज़ करके आपके बच्चे को बर्प करवा सकते हैं। आई होप ये वीडियो में आपको बर्पिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर हाँ तो डू सब्सक्राइब टू आवर चैनल फॉर मोर सच इन्फॉर्मेशन। एंड आपकी जो भी क्वेरी है रिलेटेड टू पेरेंटिंग और ब्रेस्ट फीडिंग और प्रेगनेंसी, आप नीचे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। हैप्पी पेरेंटिंग।